Hey everyone, welcome to Mobile Unleashed. Today we have the iPhone 13 Pro Max in Sierra Blue color, which is the most famous color in 13 Pro Max model. So right now we have the box और इसे हम unbox करेंगे और देखेंगे what's inside this huge box. Just kidding. So as usual आपको simple सा box मिलता है और Apple minimal plastic policy follow कर रहा है because of the climate change issue. So let's start the unboxing of the iPhone 13 Pro Max. Box open करते ही आपको फ्रंट पर 13 Pro Max मिलता है और सच में ये कलर बहुत ही खूबसूरत है. मे बी आपको इस वीडियो में इतना पता ना लग रहा हो बट इन रियलिटी ये कलर बहुत ही अच्छा है. सो फोन थोड़ी देर हम साइड पर रख देते हैं. सो लेट्स सी व्हाट एल्स वी गॉट इनसाइड द बॉक्स. एज वी एक्सपेक्ट फ्रॉम द एप्पल यू वोंट गेट अ चार्जर इनसाइड द बॉक्स एंड आपको केबल ही मिलती है जस्ट अगेन ड्यू टू एनवायरमेंटल इशू. बट फॉर द फर्स्ट इंप्रेशन आईफोन 13 प्रो मैक्स की जो फील है वो काफी प्रीमियम है और आई एम स्पीचलेस. आई डोंट नो व्हाई पीपल वर सेइंग यू वुडंट और यू शुडंट बाय द आईफोन 13 प्रो मैक्स और अपग्रेड फ्रॉम 12 प्रो मैक्स. मगर हम आगे रिव्यू में देखेंगे व्हाई इज दैट, बिकॉज जो फर्स्ट इंप्रेशन है वो काफी इंप्रेसिव है. सो रिव्यू स्टार्ट करते हैं. लेट्स टॉक अबाउट द डिजाइन एंड बिल्ड क्वालिटी. आईफोन 13 प्रो मैक्स का जो डिजाइन है उसको देखें तो स्टेनलेस स्टील के एजेस हैं और ये थोड़ा बहुत डिफरेंट लगता है 12 प्रो मैक्स से. अगर कैमरा एरे देखें तो इट्स क्वाइट लार्जर देन बिफोर एंड बैक पर आपको फ्रॉस्टेड मैट ग्लास मिलता है. वेल पर्सनली इसका जो डिजाइन है वो मुझे काफी अच्छा लगता है बट लिटिल बिट अनकंफर्टेबल टू होल्ड है. अगर आप केस लगाकर यूज करेंगे तो ग्रिप बेहतर हो जाएगी. आईफोन 13 प्रो मैक्स की जो लेंथ है वो 6.33 इंच की है और विड्थ 3.07 इंचेस की है. मोस्टली यूजर्स इसके विड्थ साइज ज़्यादा होने की कंप्लेंट करते हैं बिकॉज अगर आप S21 अल्ट्रा से कंपेयर करें तो आईफोन 13 प्रो मैक्स काफ़ी वाइडर फ़ोन है जो कि समटाइम्स अनकंफर्टेबल फील हो सकता है. अनदर बिग चेंज इन द आईफोन 13 सीरीज इज़ द स्मॉलर नॉच जो कि 20% स्मॉलर साइज है बट स्टिल आपको इसमें एयरपीस, स्पीकर, कैमरा और फेस आईडी के सेंसर्स मिलते हैं. कैमरा लेंसेज को देखें तो उनका साइज भी नोटिसबली इंक्रीज हो गया है एंड आई थिंक ये काफ़ी अच्छा लगता है कंपेयर टू 12 प्रो मैक्स. डिस्प्ले की बात करें तो फाइनली आपको आईफोन 13 प्रो एंड 13 प्रो मैक्स में 120 हर्ट्ज का हायर रिफ्रेश रेट मिलता है जो कि मोस्टली मिड रेंज एंड्रॉइड फोन्स में ऑलरेडी अवेलेबल है. एंड एप्पल कॉलिंग दिस फीचर सुपर रेटिना XDR डिस्प्ले विद प्रोमोशन जो कि पहले iPad Pro में अवेलेबल थी. आईफोन के ओल्डर मॉडल 60 हर्ट्ज तक रिफ्रेश रेट सपोर्ट करते हैं बट आईफोन 13 प्रो मॉडल्स फ्रॉम 10 हर्ट्ज टू 120 हर्ट्ज रिफ्रेश रेट सपोर्ट करता है. एप्पल इसे OLED डिस्प्ले में यूज कर रहा है विच इज कॉल्ड LTPO, लो टेम्परेचर पॉलीक्रिस्टलाइन ऑक्साइड पैनल टेक्नोलॉजी जो कि सैमसंग फोन्स में पहले ही अवेलेबल है. प्रोमोशन आपकी बैटरी सेव करता है एंड अवॉइड करता है अननेसेसरी रिफ्रेशेस. फॉर एग्जांपल अगर आप किसी इमेज को देख रहे हैं एंड डायनामिकली ये आपके हर्ट्ज चेंज करेगा डिपेंडिंग ऑन द सिचुएशन. ब्राइटनेस को देखें तो मैक्सिमम 1200 निट्स तक जा सकता है विच इज रियली ब्राइट इन डायरेक्ट सनलाइट. आईफोन 13 प्रो मैक्स में आपको A15 बायोनिक चिप मिलती है विद 5 कोर ग्राफिक चिप विद 120 हर्ट्ज स्क्रीन जो कि एंड्रॉइड कंपेटिटर से आईफोन को काफी पावरफुल फोन बना देता है. इसमें आपको 4 वेरिएंट्स अवेलेबल हैं विद बेस वेरिएंट ऑफ 128 GB स्टोरेज एंड अनदर वेरिएंट 256 GB ऑफ स्टोरेज, 512 GB एंड 1 TB विद 6 GB ऑफ रैम. बैटरी आपको 13 प्रो मैक्स में 4352 mAh मिलती है विद ऑलमोस्ट 12 आवर्स ऑफ वॉच टाइम जो कि सरप्राइजिंगली बहुत ही अच्छा है कंपेयर टू लास्ट ईयर मॉडल 12 प्रो मैक्स. फास्ट चार्जिंग सपोर्टेड है अप टू 27 वोट और फोन आपका 30 मिनट में 50% चार्ज हो जाता है. सो बैटरी के मामले में ये फोन बेस्ट है. विद माई यूजेज ये 2 दिन का बैकअप मुझे दे रहा है विद 4G एनेबल्ड कंटिन्यूसली. वन ऑफ द बिगेस्ट चेंज इन 13 प्रो मैक्स इज द कैमरा लेंसेज. मगर हार्डवेयर की बात करें तो उसमें ज्यादा फर्क नहीं है. लाइक आपको 3 कैमरा लेंसेज ही दिए गए हैं विद टेलीफोटो विद 12 मेगापिक्सल f2.8 विद 77mm टेलीफोटो लेंस. सेकंड वन इज अल्ट्रा वाइड जो कि 12 मेगापिक्सल का ही है विद f1.8 13mm एंड थर्ड लेंस विच इज आल्सो 12 मेगापिक्सल वाइड एंगल विद f1.5 और साथ आपको लाइडर सेंसर दिया गया है. वेल लेट्स टेक अ लुक एट फोटो सैंपल. Wait, is it Malloy?
फ्रंट कैमरास की बात करें तो आपको 12 मेगापिक्सल का वाइड एंगल मिलता है विद f2.2। और वीडियो रिकॉर्डिंग की बात करें तो 4K 60 FPS में रिकॉर्ड की जा सकती है और सरप्राइजिंगली इसका जो रिजल्ट है वो बहुत ही इंप्रेसिव है। थर्टीन प्रो मैक्स में आपको सिनेमैटिक मोड मिलता है जो कि 1080p अप टू 30 FPS रिकॉर्ड कर सकता है, बट स्टिल इसका जो डे लाइट का रिजल्ट है वो काफ़ी इंप्रेसिव है और ये ऑब्जेक्ट से ऑब्जेक्ट पे फोकस करता है और ऑटो भी फोकस करता है ड्यू टू मशीन लर्निंग। सॉफ्टवेयर की बात करें तो 13 प्रो मैक्स में आपको iOS 15 प्री इंस्टॉल्ड मिलता है विच इज़ वेल ऑप्टिमाइज्ड विद A15 बायोनिक चिपसेट। सिक्योरिटी की बात करें तो आपको फेस आईडी मिलती है विच इज़ फास्टर देन द प्रीवियस मॉडल एंड मोर सिक्योर। सो लेट्स टॉक अबाउट द गेमिंग। 13 प्रो मैक्स में आपको A15 बायोनिक चिपसेट मिलती है और साथ ही 120 हर्ट्ज मिलते हैं जो कि गेमिंग एक्सपीरियंस काफ़ी स्मूथ बना देते हैं, और बिगर बैटरी साइज होने की वजह से ओवरऑल जो ऑप्टिमाइजेशन है वो बहुत अच्छी है। Unstoppable! Enemy down! The blue team is in the lead. Dead! Clear! Marked a location. Nice shot! Killing spree for the blue team! Great! You're about to win! The blue team is heading to a perfect win!
10 मिनट की गेमिंग के बाद स्टिल बैटरी उधर ही स्टेबल है और आपको आइडिया हो सकता है कि इसकी बैटरी कितनी वेल अमेजिंग है। लास्टिक कंक्लूजन की बात करें तो 13 Pro Max टोटली वर्थ इट है बिकॉज ओवरऑल इसका जो डिजाइन और बॉडी है वो मॉडर्न है और A15 चिप की वजह से ये फ्यूचर अपडेट्स में भी आपको ऑल्डर फील नहीं करवाएगा बिकॉज आपको 120 हर्ट्ज का अमेजिंग डिस्प्ले मिल रहा है और साथ ही अमेजिंग बैटरी बैकअप मिलती है। iPhone 13 Pro Max के कुछ प्रॉन्स की बात करें तो आपको बेस्ट कैमरा सिस्टम मिलता है विद अमेजिंग बैटरी लाइफ और साथ ही आपको 120 हर्ट्ज का हाई रिफ्रेश रेट डिस्प्ले मिलता है जो कि डायनामिकली चेंज होता है और बैटरी लाइफ बेहतर रहती है। और कुछ कॉन्स की बात करें तो सेल्फी कैमरा एवरेज मिलता है और सिनेमैटिक मोड में आप 1080p विद 30 fps में रिकॉर्ड कर सकते हैं विच इज डिसअपॉइंटिंग। अनदर थिंग विच अनॉयज मोस्ट यूजर्स इज द विड्थ ऑफ दिस फोन जो कि लिटिल बिट अनकंफर्टेबल हो सकती है फॉर मेनी यूजर्स। सो दिस इज ऑल अबाउट माय रिव्यू ऑन द iPhone 13 Pro Max गाइस। अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकन को प्रेस कर दें टू मोटिवेट मी फॉर क्रिएटिंग फ्यूचर वीडियोस। थैंक्स फॉर वॉचिंग, पीस।